जी अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जी वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जी आज की मैं इस वीडियो में आपको मैं दूंगा रिव्यू डेल का जो कीबोर्ड है इसका। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर मज़ीद न्यू अपडेट आप तक पहुँचती रहे और बेल आइकन पे भी प्रेस कर दें। ठीक है, ये हमारे पास डेल का कीबोर्ड है। ये हमने शिपमेंट के ज़रिए ऑस्ट्रेलिया से मंगाया है और बहुत ही लिमिटेड स्टॉक रह गया है। काफ़ी हमने सेल कर चुके हैं। हमने काफ़ी अपने जिनने हमें सब्सक्राइब किया हुआ है, जो कमेंट सेक्शन में हमें मैसेज करते हैं हमें ये चाहिए वो चाहिए, हम उनको सेल करते हैं। ठीक है, वो हमसे ऑनलाइन बाय कर लेते हैं। ठीक है, हमारी ऑनलाइन वेबसाइट भी है और आप हमें कमेंट सेक्शन में भी यहाँ पे भी डील कर सकते हैं या फेस टू फेस हमारे एड्रेस पे आ सकते हैं। हमारा एड्रेस है चुंगी नंबर 45 बैरियर टाउन फेज़ 8। ठीक है, आप वहाँ भी आ सकते हैं। ठीक है, बाकी आपको मैं इसकी चीप प्राइस है जो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी आप शो हो रहा होगा आपको कीबोर्ड। ये डेल का कीबोर्ड है, बहुत ही अच्छा। ठीक है, बहुत ही मुझे काफ़ी सारे कीबोर्ड्स में मेरी जितनी पीछे वीडियो उन कीबोर्ड में मुझे सबसे अच्छा कीबोर्ड यही लगा। ठीक है, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है। ये लिमिटेड स्टॉक रह गया है, काफ़ी सेल हो चुके हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, आपको शो हो रहा होगा। बड़े सॉफ्ट इसके बटन हैं। ठीक है, बिल्कुल बहुत स्मूथ है जी। ये चेक कर सकते हैं आप इसकी बैक साइड। ठीक है, ये इसका सीरियल नंबर वगैरह लिखा हुआ है, मेड इन चाइना है। ठीक है, सही है जी। तो अगर आपने बाय करना है तो आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं या मुझसे ऑनलाइन डील कर सकते हैं या फेस टू फेस मैंने आपको एड्रेस बताया, आप वहाँ आके मुझसे फेस टू फेस डील कर सकते हैं। ठीक है, तो बाकी भी आपको जो मसला हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उस पर नेक्स्ट वीडियो क्रिएट कर लूँगा। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें जी। अल्लाह हाफिज़।